जो चीज आजकल सबसे आसान है वो है औरत को जलील करना। अगर उसने जिंदगी में कुछ गलत फैसले ले लिए अपनी ग्रोइंग स्टेज में, जिस टाइम पे वो सीख रही थी, जिस टाइम उसको पता नहीं था दुनिया का, और वो गलत साबित हो गए हैं और उससे भी उसने खुद नुकसान उठाया है, ना कि आपने, तो ऐसी औरतों के बारे में ना एक परमानेंट जजमेंट पास कर दी जाती है कि तो शुरू से ही बेगैरत थी, इसकी तो करतूतें ही ऐसी थी। मतलब वो जिंदगी में कुछ भी कर ले और आबे जमजम से भी धुल के आ जाए ना, तो उसको हमेशा उसके पास्ट से जज किया जाता है। पिछले कुछ दिनों से सहर हयात और समीर रशीद का टॉपिक बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पर डिस्कस हो रहा है। जब उसके एक्स हस्बैंड की वीडियो आई तो देयर वर सो मेनी नेगेटिव कमेंट्स इन द कमेंट सेक्शन, आई कैन नॉट टेल यू। क्योंकि औरत के बारे में बात करना इतना आसान है ना कि बात करने वाला लम्हा भर के लिए भी नहीं सोचता कि किसी की मेंटल हेल्थ पे क्या गुजरेगी। आई एम नॉट अ फैन ऑफ सहर हयात और एनी टिकटॉकर, और समीर रशीद तो किसी खातिर